अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ इरा फैसल और आप देख रहे हैं एक्सपो न्यूज। आज की न्यूज रिपोर्ट आइए देखते हैं। मैं हूँ इकरा कमल और आप देख रहे हैं एक्सपो न्यूज और आज मैं आपको लेकर आई हूँ एक्सपो सेंटर लाहौर में, जहाँ पर आए हैं पाकिस्तान के टॉप के ब्रांड्स। तो आइए चलते हैं। We come from Turkey. I am in Pakistan. Pakistan people is very friendly. I like Pakistani food. The people is very friendly. Pakistan food is very delicious. Pakistan is a beautiful country. I would like to improve our relation between Pakistan HVAC sector and Turkish HVAC sector. इस दफ़ा जो HVACR ने स्टैंडर्ड सेट किया है, इट कैन बी कंपेयर्ड विद एनी इंटरनेशनल एग्जीबिशन। लोगों ने बड़ी मेहनत की है, स्टॉल इतने ज़्यादा बुक हुए हैं सारे के सारे। अगर एक हॉल और भी होता तो वो भी बुक हो जाता। अगर आप दुबई जाती रही हैं, वहाँ बिग 5 शोज़ होते हैं। अगर वी कैन कंपेयर, इट इज़ नॉट बेटर देन दिस, तो किसी तरह से वर्स भी नहीं है। बिग 5 शोज़ इज़ ए बिग एग्जीबिशन, लेकिन जो उनके रिसोर्सेज देखें, हमारे रिसोर्स कुछ भी नहीं है उसके मुकाबले, इज़ मच बेटर। और इसमें आई मस्ट अप्रिशिएट द लोकल वेंडर्स, जो लोकल एजेंट बैठे हुए हैं इंटरनेशनल इक्विपमेंट के, उन सब ने बड़ी मेहनत की है, बड़ी कोशिश की है। और एक बड़ी वजह यह है कि बिकॉज ऑफ CPAC एंड अदर थिंग्स द सिनेरियो इन पाकिस्तान इज़ गोइंग टू बी चेंज। दुबई के अंदर रिसेशन आ रहा है, सऊदीया में रिसेशन आ रहा है, लेकिन पाकिस्तान इज़ गोइंग टू बी ह्यूज मार्केट। लॉट ऑफ न्यू प्रोजेक्ट्स आर कमिंग, कमर्शियल बिल्डिंग्स आ रही हैं, हॉस्पिटल्स आ रहे हैं, अपार्टमेंट बिल्डिंग्स आ रही हैं, फैक्ट्रीज आ रही हैं। तो द सिनेरियो विल बी मच बेटर देन विद इन 3 years। कल ऐसे ही किसी नए इवेंट की न्यूज रिपोर्ट के साथ दोबारा हाजिर होंगे।